बहुत ज़रूरी है कि हम जब भी कोई ड्रग या मेडिसिन प्रेस्क्राइब कर रहे हैं तो अपन उसकी क्वालिटी के लिए अश्योर्ड रहें, क्योंकि ये सारी चीज़ें इतनी डेलिकेट बैलेंस पे होती है, क्योंकि बच्चे ऑलरेडी बीमार थे एंड वो दवाई कंज्यूम करके एक्चुअली और बीमार हो गए। सो बीमारी में हमें क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। कभी कभी शायद ये दवाइयाँ महंगी आती हों या महंगी हमें लगती हों, बट मेरा कॉन्सेप्ट यही है कि जान है तो जहान है, तो इसलिए क्वालिटी पे और हेल्थ पे हमें कभी भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए।